تعالیٰ کی اسماء الحسنیٰ میں سے ایک اسم اس کا حکیم ہونا ہے. حکیم ہونے کا مطلب جیسا کہ ہم لوگ تھوڑا بہت اردو سمجھنے والے بھی جانتے ہیں کہ حکیم ہونے کا مطلب یہ ہر کام میں کوئی حکمت ہے, ہر کام میں کوئی فلسفی ہے, کوئی لاجک ہے. خدا کا کوئی کام ایسا نہیں ہے کہ جس کے اندر کوئی سبب نہ ہو, کوئی وجہ نہ ہو. اگر خدا ایسا ہے کہ کوئی کام اس کا بغیر لاجک کے نہیں ہے, کوئی کام بغیر حکمت کے نہیں ہے, تو اب تصور کریں کہ فرض کریں دنیا کے اندر کتنے درخت ہیں, کیا ایک درخت ایکسٹرا ہوگا یہاں پہ؟ نہیں. خدا کا نظام ہے. میرا اور آپ کا نظام ہوتا ہم ایک اسکیچ بنا رہے ہوتے, کوئی سینری بنا رہے ہوتے, تو مثال کے طور پر اس میں درخت دکھانا ہوتا تو 25 ڈال دو, 30 ڈال دو, 26 ڈال دو, 28 ڈال دو, ہماری مرضی. لاجک بھی کوئی نہیں ہے زیادہ. یہ خدا کا نظام ہے, اس کے اندر ہر چیز حساب سے ہے. اور نہج البلاغہ میں مولا نے ایک تعبیر فرمائی ہے خدا کے علم اور خدا کی حکمت کے اوپر, وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر. صلی علی محمد محمد و آل فرج. درختوں کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا یہ چھوٹے چھوٹے مچھر ہوتے ہیں. عربی میں جو بہت گہری عربی تھی قرآن کریم کی, اس میں باعوزہ گئے تھے مچھر کو. دوسرے الفاظ بھی ہوتے ہیں. مچھر کتنا ہوتا ہے؟ چھوٹا سا. میں نے ابھی بارگاہ میں بھی عرض کر رہا تھا, اللہ کے نبی نے کسی چیز کے بہت حقیر ہونے کی مثال دی ہو تو اسے مچھر کے پر سے کہا ہے. مولا نے ایک جملہ ارشاد فرمایا, فرمایا خدا وہ ہے جو درختوں جنگل کے درختوں کی چھالوں میں جو سوراخوں میں مچھر ہیں ان کے پروں کے ہلنے کی تعداد بھی جانتا ہے. اس جملے کی ڈیپتھ سوچے گا, کتنے جنگل ہیں دنیا میں؟ پتہ نہیں کتنے جنگل, ان جنگلوں میں درخت کتنے ہیں؟ اللہ اکبر, کروڑوں کروڑوں سے زیادہ درخت ہیں, بلینز ہیں. یہ جو بلینز آف ٹریز ہیں ان سب کے جو اوپر لکڑی کا حصہ ہے, چھال جس کو ہم لوگ کہتے ہیں, جس کا شیل ٹائپ کا ہے, اس کے اندر چھوٹے چھوٹے سوراخوں کے اندر کیڑے ہوتے ہیں, پرندے چھوٹے چھوٹے چلے جاتے ہیں, حشرات چلے جاتے ہیں, ان میں سے جو ایک حشرہ ہے وہ مچھر ہے. کتنے سوراخ ہیں, کتنے مچھر ہیں؟ امام فرما رہے ہیں خدا کو مچھر کتنی دفعہ پر مارتا ہے, پر ہلاتا ہے, اس کو بھی خدا جانتا ہے. یہ سب بھی خدا نے نظام کے تحت بنایا ہوا ہے, ان میں سے بھی کوئی ایک چیز ایکسٹرا نہیں ہے یہاں پہ. تو جن لوگوں نے کام کیا ہے, حتیٰ آج کل تو بہت زیادہ مشہور ہے کلائمیٹ کے اوپر اور نیچر کے اندر جو سائیکل ہے اس کے اوپر کام کیا ہے, تو وہ لوگ جانتے ہیں کہ ہم اور آپ ذرا سا بھی چینج کریں گے, وہاں اس سال سب سے زیادہ بارش ہوئی ہے من جملہ پاکستان میں. جولائی میں اتنی بارش کبھی نہیں ہوتی تھی جتنی اس دفعہ ہو گئی ہے. اور جہاں گرمی نہیں ہونی چاہیے تھی, جو یورپ تھا, لندن جیسے شہر کے اندر 40 ڈگری پہنچ جائے, وہ ہو گیا. اس کا مطلب ہے کچھ ہو رہا ہے. اور ہو کیوں رہا ہے؟ ہم نے خدا کے نظام کو نہ سمجھنے کی کوشش کی, نہ اس کو سنبھالنے کی کوشش کی, اس کو بگاڑ دیا. تو یہ ہمارے ساتھ مشکلات آ گئیں. تو آج تو اب ایک اور بات سوچنا, اگر مادی نظام کو بگاڑا تھا تو ہم یہاں پہنچ گئے, یہ جو روحانی نظام کو بگاڑا اس کا کیا ہوگا؟ مادی نظام کیا بگاڑا تھا؟ مثلا فوزل فیوز جلا دیے, اوزون لیئر خراب ہو گئی, ٹیمپریچر بڑھ گیا, گلیشیئر میلٹ ہو گئے, پانی بہنا شروع ہو گیا, فلڈس آ گئے, یہ سب ہو گیا. یہ جو روحانی نظام بگاڑا اس کا کیا ہوگا؟ کیا بگاڑا روحانی نظام؟ امام حضور کے لیے ہوتا ہے یا غیبت؟ اس کو سزا کیا ملی؟ اس کو یہ سزا ملی کہ آخری ذخیرے کو خدا تعالیٰ نے اپنی غیبت کے اندر رکھ لیا. تو یہ روحانی نظام میں دخل اندازی کی ہے نہیں کی؟ خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب قوم صالح نے ناقۂ صالح کو مار ڈالا, خدا تعالیٰ نے فرمایا تم کو مہلت نہیں ملے گی, اب مہلت نہیں ملے گی. تم نے اللہ کی اتنی بڑی نعمت اور معجزے کو ختم کر ڈالا, اب مہلت نہیں ملے گی. یہ تو خدا کا احسان ہے کہ 11 امام معصوم ایک کے بعد ایک شہید ہوئے, خدا تعالیٰ نے ایک موقع اور دیا کہ ایک معصوم کی پیروی کرو.
اور عزیزان محترم یہ خود خدا کے الطاف اور عنایات میں سے ہے کہ الحمدللہ رب العالمین آپ اس موضوع کی طرف توجہ دیں اور جتنا ممکن ہے امام کا ذکر محفلوں کے اندر اپنی گیدرنگس کے اندر کیجیے اور اس کی جو برکتیں وہ خدا جانتا ہے انشاءاللہ. اور سب سے بڑی برکت یہ کہ انشاءاللہ یہ جو بچے ہمارے سامنے ہیں, یہ جو جوان ہمارے پاس ہیں, شاید خدا ان میں سے کسی ایک کو امام کی نصرت کی سعادت دے. خدا انشاءاللہ دعا تو خدا سے یہ ہے کہ خدایا ہم سب کو امام کی نصرت کی سعادت نصیب فرما, اسی دنیا کے اندر ان کے ظہور کا دن دیکھنا نصیب فرما, اور انشاءاللہ اسی راہ میں شہادت نصیب فرما. جمعے کی شب ہے, برکتوں کی رحمتوں کی شب ہے, اور ماہ محرم الحرام سید الشہداء کی اعضا کے ایام میں آپ اور ہم اپنے مرحومین کی مغفرت کے لیے, ہماری مغفرت کے لیے, ہماری اپنی مغفرت کے لیے, اور انشاءاللہ امام کے ظہور کی تعجیل ان تمام دعاؤں کی تکمیل کے لیے درود بھیجیں محمد و آل محمد پر. صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج. تو یہ خدا کا ایک نظام ہے, خدا نے نظام کے تحت خلق کیا ہے, اسی نظام کے تحت لے کے چل رہا ہے. ہم اور آپ اگر چاہیں تو ہمارا ایک ایک اسٹیپ رائٹ ڈائریکشن کے اندر ہماری زندگی کو پروڈکٹیوٹیز میں کہیں سے کہیں پہنچا سکتا ہے. لیکن خدا نہ کرے نعوذ باللہ تعالی اگر ہم نے یہ ہوشیاری نہیں دکھائی تو کیا ہوگا. دیکھو دو مرحلے ہوتے ہیں, ایک مرحلہ یہ ہوتا ہے میں ہوشیاری نہیں دکھا رہا, اپرچونیٹی مس کر رہا ہوں, بس یہی نقصان ہے. یہاں یہ گیم نہیں ہے. اگر ایک گراؤنڈ ہو جس کے اندر صرف ایک پارٹی ایکٹیو ہو اور سامنے اپوننٹ میں اپوزیشن میں کوئی نہ ہو تو وہاں یہ ہوگا کہ میں نے اپرچونیٹی مس کر دی. لیکن اگر سامنے ایک دشمن بھی ہے, اب لاس صرف اتنا نہیں ہوگا کہ آپ نے اور میں نے اپرچونیٹی مس کی ہے, نہیں, یہ دشمن فائدہ اٹھائے گا, یہ اس ویکیوم کو جانے نہیں دے گا, یہ اس پوسٹ کو فل کر دے گا. فل کرنے کا مطلب کیا ہے, اب آپ کا کام اور زیادہ مشکل ہو گیا, اب کام اور زیادہ مشکل ہو جائے گا. تو یہ جو ہمارے پاس معرکہ ہے اس دنیا کے اندر, یہاں ایک خدا کا نظام ہے جس کے اندر ہمیں اور آپ کو بڑھنا ہے, ایک شیطان کا بھی پورا نظام چل رہا ہے. اگر خدا کے نظام میں آگے نہیں بڑھیں گے, محنت نہیں دکھائیں گے, یہ نہیں ہوگا کہ صرف ایک اپرچونیٹی مس ہوئی ہے, نہیں, شیطان آگے آئے گا, وہ اپنے حملے کو یقیناً کرے گا, اور جب وہ حملہ کرے گا تو اس کا مطلب یہ کہ ایک آپ نے اپرچونیٹی مس کی اور اب ایک اور اسٹرانگ دشمن کو آپ نے گراؤنڈ دے دیا ہے, اب وہ اندر گھسے گا. ایک مثال آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر, صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج. کیا ہوتا ہے جب کوئی انسان نعوذ باللہ تعالی ایک نماز قضا کرتا ہے, کیا ہوتا ہے؟ مثلا خدا نہ کرے نعوذ باللہ تعالی فجر کی نماز قضا کی, کم از کم پاکستانی معاشرے میں تو ابھی بھی بہت ہے, اللہ کرے کہ یہاں کوئی ایسا نہ ہو. لیکن میں اسی لیے یہ مثال بھی عرض کر رہا ہوں, خدا نہ کرے نعوذ باللہ تعالی اگر فجر کی نماز قضا ہوئی کیا ہوگا. اچھا ابھی ہم فرض کر رہے ہیں کہ یہ بندہ نمازی ہے اور یہ فجر کی نماز کو ظہر عصر کے ساتھ قضا میں پڑھ لے گا. جو ریگولر قضا کرنے والے ہیں وہ یہی کر رہے ہوتے ہیں. مجھے یاد ہے جب میں خود بچپنے میں تھا اور مثلا گھر والے کہتے تھے کہ بھائی نماز پڑھو نماز پڑھو, اور کبھی فجر قضا ہوتی تھی تو ہم یہی سوچتے تھے ہم ظہر عصر میں تو پڑھ لیں گے, تو چلو وہ یہ کرے گا. اچھا اس کے بعد ہونا کیا ہے؟ ہونا یہ ہے کہ صبح کے وقت کی ایک برکت ہے, ایک فضیلت ہے, وہ میں نے مس کر دی. صبح کے وقت اللہ کے بندگی کرنے کا ایک ایڈوانٹیج ہے جو مجھے ملنا تھا, وہ میں نے مس کر دیا. نعوذ باللہ تعالی, صرف ایک چیز مس ہوئی ہے, نہیں, اب یہ ٹائم شیطان کے پاس گیا ہے, اب شیطان نے اس کے ساتھ کچھ کرنا ہے. کیوں؟ اس نے گراؤنڈ دیا ہے شیطان کو, گراؤنڈ دیا ہے اس نے شیطان کو. اچھا اب اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ خدا نہ کرے نعوذ باللہ تعالی اگر آج میں نے فجر کی نماز قضا کر دی, نعوذ باللہ تعالی, اچھا اگر کسی کے حادثے میں ایکسیڈنٹلی ہو جائے, اس کو نہیں کہہ رہا ہوں میں, پورا سوچ کے سویا تھا کہ صبح کو فجر کے لیے اٹھے گا, کسی بھی وجہ سے کوئی ویکنیس تھی, کوئی النس تھی, کوئی اور مسئلہ تھا جس کی وجہ سے نماز اتفاقاً حادثتاً قضا ہو گئی, یہ مسئلہ وہ نہیں ہے. اگر کوئی یہ سوچ کے لیٹا ہے کہ کل میں نے وقت پر نہیں پڑھنی, یا اس کو پتا ہے کہ بھائی میری روٹین تو یہی ہے کہ میں نہیں پڑھتا ہوں, کیا ہوگا؟ یہ ایک اپرچونیٹی مس کرے گا, شیطان اس کے سامنے آئے گا. شیطان سامنے آئے گا تو کیا کرے گا؟ ایک روایت, بڑی عجیب روایت ہے, معذرت چاہتا ہوں, یہ روایت تھوڑی سی سمبولک ہے, بہت ساری روایتیں سمبولک ہوتی ہیں. تو مثال کے طور پر اس سمبولک روایت میں لکھا ہے کہ جب صبح کا وقت آتا ہے,
फजर का वक्त आता है, कानों में अजान की आवाज़ आती है और ये बंदा खड़ा होना चाहता है, तो शैतान इसके कान में निजासतें डालता है। निजासतें डालता है क्यों? ताकि इसके कान में ये आवाज़ ना आ सके, आवाज़ ना आ सके। अच्छा, अगर ये बंदा नमाज के लिए खड़ा हो जाए तो उस निजासत को अपने आप से दूर कर लेता है, शैतान नाकाम हो जाता है, उसकी निजासत अलहदा हो जाती है। लेकिन अगर शैतान कामयाब हो गया, अब ये निजासत इसके साथ रहेगी। अच्छा भाई, कान में शैतान की डाली हुई निजासत पड़ गई तो क्या होगा? कान खराब हो जाएगा? नहीं, शायद ये कान खराब नहीं होगा, फिजिकल कान खराब नहीं होगा, स्पिरिचुअल कान खराब होगा। स्पिरिचुअल कान खराब क्या होगा, क्या मतलब? अब ये हक बात नहीं समझेगा, अब ये हक बात नहीं सुनेगा, अब इसका दिल नहीं चाहेगा कोई हक बात सुने। क्यों? इसके कान में शैतान की निजासत आई है, वो निजासत रह गई है और इसने निजासत को निकालने का बंदोबस्त नहीं किया। तो मसलन अगर मौलाना कोई चाहे कि इस निजासत को निकाले तो क्या करे? अल्लाह ने एक सादा सा नुस्खा दिया हुआ, तौबा करे, तौबा करे। खुदावंद मुताल ने तो अपनी रहमत का इतना बड़ा दरवाज़ा खोल दिया है कि भाई कोई भी गुनाह इंसान से अगर गलती से सरजद हो जाता है, कभी भी आगही शऊर आता है इंसान को कि मैंने ये क्या कर दिया, तौबा करे। खुदावंद मुताल ताइब को कबूल फरमाता है और फरमाता है, अल्लाह अपने नबी से कहता है कि ए नबी, इनसे कहें ला तखनतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से कभी ना उम्मीद नहीं होना। वइज़ा सअलका इबादी अन्नी इन्नी करीबुन उजीबु दावतद्दाई इज़ा दआन, मेरा बंदा जब मेरे बारे में सवाल करे तो फिर खुदा ने यह नहीं कहा नबी इनसे कहो कि अल्लाह करीब है, नहीं, फिर खुदा ने डायरेक्ट बंदे से खिताब किया, कहा मैं करीब हूँ, इन्नी करीब हूँ। अगर कोई पलटना चाहे तो खुदा खुद बढ़कर उसका इस्तकबाल करता है, इन्नी करीब। ये रहमत खुदा है। तो अगर खुदा रखे नाऊज़ बिल्लाह यहाँ कुछ जवानों में से मेरी जैसी उम्र का कोई हो जिसने फजर की नमाज पर इतनी मेहनत नहीं की हो, थोड़ा तो सहलंगारी होती हो, सुस्ती होती हो, तो मैं उसकी खिदमत में अर्ज करूँगा, तौबा करो, तौबा करो। और ये जो मैं और आप देख रहे हैं, कुरान करीम फरमाता है कि अपने नबी से कहता है कि इन्नका ला तुस्मउ मन फिल कुबूर, तुम उनको नहीं सुना सकते जो मर चुके हैं। ये मुर्दों के बारे में बात है, जिंदों के बारे में? जिंदों के बारे में बात है, लेकिन खुदा फरमाता है नबी जो मर चुके कब्रों में लेटे हैं उनको आप नहीं सुना सकते। ये कब्रिस्तान के सामने नहीं खड़े हुए, जिंदों की बात है। तो ये कौन है जो मर चुके हैं और अल्लाह के नबी उनको सुनाना चाहते हैं? ये वो हैं जो देखने में जिंदा हैं, चल रहे हैं, रूह में मर चुके हैं, खुदा ने सब समझा नहीं, मरे में। तो ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जो एक के बाद एक गुनाह करते हैं, अपने ऊपर तौबा की जहमत भी नहीं लेके आते। आप और मैं क्या करें? अपने अंदर पहली बात अहद करें कि भाई हम ये काम नहीं करेंगे। दूसरी बात, खुदा न करे नाऊज़ु बिल्लाह ताला, अगर कभी हो जाए तौबा कर लो, इस्तगफार कर लो, अपनी ज़िंदगी को रूटीन में लाओ। अच्छा, अगर रूटीन में ले आए तो फिर आप अल्लाह के बंदे, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, खुदा आपको कबूल कर लेगा इंशाअल्लाह ताला। ये चंद जुमलात मैं आपकी खिदमत में इस इसरार के साथ कर रहा था कि अगर कोई ये कोताही यहाँ पर हो रही है तो इंशाअल्लाह इससे बचने की कोशिश करें। दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। शब जुमा मेरे जहन के ऊपर गोया एक बोझ रहता है, मैं जहाँ कहीं शब जुमा मजलिस पढ़ रहा होता हूँ, सआदत मिलती है, ज़रूर अर्ज़ करता हूँ कि देखो ब्रदरान, हमने इस दुनिया से जाना है। ये जो रिवायतें हैं ना कि शब जुमा मरहूमीन अपने घरों में आते हैं और दरख्वास्त कर रहे होते हैं हमारे लिए कुछ करो, कल हम ये हो सकते हैं। आप शब जुमा अपने मरहूमीन को कभी ना भूलें, रोज़ जुमा मरहूमीन को कभी ना भूलें। इंशाअल्लाह खुदा आपके और हमारे मरहूमीन को अहले बैत अतहार सैयद शहदा की शफाअत नसीब फरमाए, बरज़ख़ की तमाम सख्तियों में आसानियाँ नसीब फरमाए, कुरान और अहले बैत की नूरानियत से उनकी रूहों को, उनके कुलूब को मुनव्वर फरमाए इंशाअल्लाह। सैयद शहदा के हुजूर, उनकी वालिदा माजदा के हुजूर अर्ज़ तसलियत के लिए दुरूद भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद। मैंने काफ़ी वक्त इन एक दो बातों को कहने में लगा दिया, मैं मौजू की तरफ फ़ौरन वापस आता हूँ। हमारा जो मौजू है वो ये है कि दौर जदीद में दीन पर अमल करने में चैलेंजेस क्या हैं,
और मैंने कहा कि भाई बेहतरीन काम यह है कि पहले आप इस सिस्टम को पहचान लें कि भाई ये सिस्टम क्या सिस्टम है, और उस सिस्टम को बयान करते हुए आपकी खिदमत में अर्ज़ हुआ कि यहाँ पर कुछ चैलेंजेस हैं। एक चैलेंज हमारे अपने अंदर है जो हमारा नफ्स है, एक चैलेंज हमारे बाहर शैतान है, और एक चैलेंज शैतान की फौज, मलाए शैतान, जुनूद शैतान, जुनूद इब्लीस, जिसको आप सब ताबीर कर सकते हैं। इंतहाई खूबसूरत एक रिवायत हमारे पास मौजूद है जिसके ऊपर आयतुल्लाह खुमैनी ने पूरी शरह लिखी, और उसके अंदर रिवायत में बयान किया गया कि अक्ल और इब्लीस का जो मारका है इसमें अक्ल के लश्कर कौन कौन से हैं, और जहल और इब्लीस के लश्कर कौन कौन से हैं। बहुत खूबसूरत ये रिवायत है, और जुनूद अक्ल व जहल इसको ताबीर किया जाता है। कभी भी मौका मिले ज़िंदगी में मैं और आप इसको ज़रूर पढ़ें। मैं थोड़ा सा आपकी खिदमत में अर्ज़ कर चुका हूँ कि जो शैतान के दो बड़े मारके हैं वो क्या है, एक खौफ है और एक लालच। खौफ किस बात का खौफ, कभी मौत का खौफ, कभी किसी पोस्ट के हाथ से निकल जाने का खौफ, कभी दौलत के चले जाने का खौफ, कभी औलाद के जाने का खौफ, कभी कोई खौफ, कभी कोई खौफ। दूसरी चीज़ क्या है, लालच, ग्रीड, ये भी हो जाए, ये भी मेरा हो जाए, वो भी मेरा हो जाए। कम पे नहीं रुकना है, ये कोई बुरी बात नहीं है कि इंसान ज़्यादा कमाए, लेकिन ये बहुत बुरी बात है कि एक सिक्का भी हराम से कमाए। ज़्यादा कमाना बुरी बात नहीं है, ज़्यादा कमाना अच्छा है, हराम से एक सिक्का भी कमाए ये बुरा है। ज़्यादा कमाना बुरा है? नहीं, ज़्यादा कमाना बुरा नहीं है, ज़्यादा अपने ऊपर खर्च करना ये बुरा है। जो खुदा ने तुम्हें दिया है उसे अल्लाह के बंदों के काम आओ, अल्लाह के दीन के काम आओ, मखलूक के खुदा की मुश्किलों को आसान करो, ये खुदा को पसंद है। शैतान क्या चाहता है, शैतान ये चाहता है खौफ में फंसाए, शैतान चाहता है लालच में फंसाए। अच्छा, अब ये जो खौफ और लालच है इसको बढ़ाने के लिए और इसको अपने बंदे को ट्रैप में फंसाने के लिए शैतान क्या लेकर आएगा, तो मैं एक दो मिसालें आपकी खिदमत में अर्ज करूँगा। दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अब यकीन फरमाइए इस वक्त मेरे दिमाग में शायद कोई छोटी मोटी लाइब्रेरी चल रही है, और मैं उस लाइब्रेरी में से ढूंढना चाह रहा हूँ कि मुझे बोलना कौन सा हिस्सा है। मैं एक हिस्से को पकड़ता हूँ, फैशन। फैशन ये बड़ी अजीब सी चीज़ है। फैशन क्या है? फैशन ये है कि भाई एक चीज़ कपड़े के एतबार से माशरे में राइज होगी और मुमकिन है कि 6 महीने में ख़त्म हो जाए, मुमकिन है 1 साल में ख़त्म हो जाए, मुमकिन है 3 महीने में ख़त्म हो जाए। पहले कभी शायद फैशन की एक्सपायरी डेट होती थी, अभी इसकी कोई डेट नहीं है, ये महीनों में ख़त्म हो सकता है। अच्छा भाई, जब एक फैशन आता है तो क्या होता है, पूरी वार्डरोब एक्सपायर होती है, नई वार्डरोब बनती है। या अल्लाह, ये क्या हो रहा है? अब थोड़ा सा पीछे चले जाते हैं, थोड़ा सा पीछे जाते हैं। जिस ज़माने में इंसान कपड़े को मेहनत से बनाता था, तो कपड़े के लिए लॉजिक क्या थी? कपड़े के लिए एक सादा सी लॉजिक थी, मुझे अपना तन ढांपना है, मुझे अपने बदन को महफूज करना है, इस बदन को महफूज करने के लिए मुझे कोई चीज़ चाहिए। आपने आय करीमा पढ़ी है, तफ़ेक़ा यक्सफ़ान मिन वरक़िल जन्नह, हज़रत आदम व हव्वा ने उस गुनाह के बाद दरख्त के पत्तों से अपने तन को छुपाया। तन को छुपाना है, महफूज करना है, लिबास उसका ज़रिया था। कितने लिबास बनाता था इंसान भाई, एक लिबास पहन लेगा, कुछ अरसे वो लिबास जब चलेगा तो फिर कभी मैला भी होगा तो उसको उतारेगा तो दूसरा पहन लेगा, फिर दूसरा पहन लेगा, फिर वो तीसरा पहन लेगा। कितने बनाता था उस ज़माने में, तो 3। हमारे पास वाकया मौजूद है कि मसलन अमीरुल मोमिनीन एक ही लिबास पहनकर उसको खुश करते थे कि खुतबे के लिए मैं पहन सकूँ उसे। चलो मैं तो वो नहीं कर सकता, 3-4 जितनी भी ज़रूरत थी। अब जब से इंडस्ट्रीज आई, 2 अजीब कारनामे हो गए। जब पहले कपड़ा कम था तो लोग ज़रूरत के मुताबिक बनाते थे, पहनते थे, जब इंडस्ट्री में आया तो एक मुश्किल आ गई, वो क्या, अब ज़रूरत से गेम निकल गया। अब किस पे आ गया, अब आ गया खूबसूरती पर। अब कपड़ा किस लिए भाई, अब ज़रूरत के लिए नहीं है, खूबसूरती के लिए। अच्छा, अब ये जो खूबसूरती के लिए है, ये खूबसूरती के लिए कितने कपड़े होना ज़रूरी है, अब ये तो मामला ख़त्म हो गया।
जब जरूरत पूरी करने के लिए थी तो बात थी कि दो तीन काम में चल जाएगा, चार पांच में काम चल जाएगा। अब जब ये खूबसूरती के लिए हो गया तो सुबह को अलहदा चाहिए क्योंकि अलहदा खूबसूरत नजर आना है, दोपहर को अलहदा खूबसूरत नजर आना है, रात को अलहदा खूबसूरत नजर आना है, फिर आज वहां जाने के लिए खूबसूरती, और अब जो मुसीबत आ गई वजह कि माह मुहर्रम अल हराम में भी कपड़ों के जरिए खूबसूरती का इजहार होना है। या खरी, ये कहां पहुंच गया मामला, ये क्यों आगे बढ़ गया? चूंकि हमने एक तरफ से फैशन ले लिया, कपड़ों के नाम पे फैशन ले लिया, जबकि कपड़े को क्या होना चाहिए था, कपड़े को कपड़ा होना चाहिए था, तन को नहीं चाहिए था। अब इस फैशन में एक अगली चीज आई, माजरत चाहता हूं कि इस खराबी को भी अर्ज कर दूं, वो क्या आ गया, वो आ गई फहाशी, फहाशी आ गई। अच्छा, ये तो अजीब मार्का हो गया। जिस जमाने में कपड़ा कम था उस वक्त लोग लंबे लंबे पहनते थे, और जब इंडस्ट्रीज में बनने लगा तो छोटे छोटे पहनने लगे। अब भाई, अब तो इंडस्ट्री में बनना था, अब तो लंबे पहन लो, अब क्यों छोटे किए, उस वक्त छोटे कर लेते जब कपड़ा कम था। भाई, मामला प्रोडक्शन का नहीं है, मामला कहीं और का है, मामला कहीं और का है। पहले कपड़े लंबे लंबे करके अपनी दौलत की शो जमाते थे, अब कपड़े छोटे करके अपने बदन की शो जमा रहे हैं। स्टैंडर्ड देखो कहां चला गया, सही है। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, ये ह्यूमन डेवलपमेंट से ऐसा हुआ है? लोग ये कहते हैं ना मॉडर्न टाइम है, मॉडर्नाइजेशन, ये ह्यूमन डेवलपमेंट है? अगर ये ह्यूमन डेवलपमेंट है तो मुझे सिर्फ एक बताना, शैतानी डेवलपमेंट किसे कहूंगा मैं? क्यों, दोनों में ट्रैक शैतान का ट्रैक है। कौन सा शैतान का ट्रैक है भाई? अभी आपकी खिदमत में अर्ज किया था, शैतान का ट्रैक क्या था, उसका वेपन क्या था? उसका वेपन था लालच, हेयर्स। फैशन और फहाशा दोनों के अंदर ट्रैक वही शैतान का ट्रैक, लालच, हेयर्स, कभी लिबास के जरिए, कभी बदन के जरिए। अब भी सोचो एक्सीडेंटल है, अब भी सोचो कोइंसिडेंस है, जबकि मैं भी साबित कर चुका हूं अगर कोइंसिडेंस होता तो उल्टा होना चाहिए था, नहीं कोइंसिडेंस नहीं है, एक ट्रैप है। अच्छा, अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब मैं सिर्फ छोटा सा मतलब लूंगा, क्योंकि अगर कोई बच्चा मेरे पास आए और मुझसे कहे कि मौलाना मुझे फैशन बहुत पसंद है, मैं फैशन के बगैर जिंदगी नहीं गुजार सकता, तो सबसे पहले तो मेरा एक एंटीना उससे कहेगा कि बेटा लाइन अच्छी लाइन नहीं है, ये लाइन खतरनाक लाइन है। क्यों? क्योंकि ये लाइन है लालच की लाइन। इसके पीछे एक और चीज भी है, फैशन फाशा, इसके पीछे एक और है, वो क्या? फजूल खर्ची, इसराफ। होगा या नहीं होगा? कंफर्म होगा। ये किसकी लाइन है? ये भी शैतान की लाइन होगी, लालच। जब फैशन करेगा, इसराफ करेगा, तो इसको इस फैशन इसराफ के लिए पैसा चाहिए होगा या नहीं चाहिए होगा? पैसा भी चाहिए होगा, तो मजीद पैसे की लालच आएगी या नहीं आएगी? ऑफ कोर्स आएगी। लो जनाब, इसका मतलब क्या हो रहा है? चारों तरफ से लालच का जाल फैलता चला जा रहा है, हर तरफ से लालच का जाल फैलता चला जा रहा है। उधर से फहाशी भी आ गई, हर तरफ से लालच का जाल फैल रहा है। अब मैं इससे तवक्को करूं ये इमाम जमाना की काम आएगा? सर से पांव तक शैतान के अंदर फंस गया है ये, तो उसके ट्रैप में चला गया है। तो अजीजान मोहतरम, आप अपनी जिंदगी में जो फैसला करने जा रहे हैं, सबसे पहले कह दीजिएगा भाई ये रास्ता जा कहां रहा है, आया कहां से, जाता कहां पर। अच्छा, अब आप मुझसे मुमकिन कह सकते हैं कि भाई इसके मुकाबले में क्या होगा, मैं वो भी अर्ज कर देता हूं जल्दी से ताकि क्लैरिटी आ जाए। दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, शैतान ने हमें फंसाया था लालच के जाल में और खौफ के जाल में। अल्लाह ने हमें क्या दिया? अल्लाह ने हमें दिया है कनात। नबी ने हमें क्या सिखाया? मौला अमीरुल मोमिनीन की जिंदगी, बीबी उम्मुल आइमा की जिंदगी, इन्होंने हमें क्या सिखाया? मैं आपसे पूछता हूं, फैशन इसराफ फहशा, इनमें से कोई अहले बैत की जिंदगी में कभी नजर आया क्या? नबी खुदा का यह आलम था, एक शख्स ने प्याले के अंदर पानी यूं ही जमीन पर फेंक दिया, नबी ने फरमाया पानी क्यों फेंका? उसने कहा अल्लाह के नबी एक प्याला पानी, नहीं सही नहीं, एक प्याला पानी भी तुमने फेंकना है ये भी सही नहीं। ये आज की बात नहीं है जो क्लाइमेट चेंज और वाटर कंजर्वेशन और ये और वो हम सबको पता है, 1400 साल पहले
कहा नहीं ज़ाया नहीं करो, ज़ाया करना सही नहीं है। इसके मुकाबले में कि शैतान लालच दे, फैशन दे, फाहशा दे, इसराफ दे, हमें क्या सिखाया? हमें सिखाया कनात करो, कनात करो। अच्छा मैं फिर याद करता चलूँ, कनात का मतलब मैं कमाऊँ नहीं, नहीं कमाओ, जितना कमाना है कमाओ, गलत जगह से ना कमाओ, गलत जगह पे खर्च ना करो, ज़्यादा कमाओ, उसमें क्या है? कनात के जरिए क्या करेगा खुदा ने मुचाल? कनात के जरिए हमें लालच के जाल से बचा लेगा। अच्छा जब हम लालच के जाल से बचेंगे तो एक और चीज़ खुद ब खुद हमारे अंदर आएगी, वो क्या चीज़ है? बेखौफ, खौफ नहीं होगा। मैं एक वाक्य सुनाता हूँ हज़रत अबू ज़र का, आप मेरी सख्त बातें और ये नज़रियाती बातें सुन सुन के थक रहे होंगे, तो मैं आपको हज़रत अबू ज़र का एक वाक्य सुनाता हूँ। दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, हज़रत अबू ज़र क्रिटिक थे गवर्नमेंट के ऊपर। अच्छा ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ, लालची इंसान कभी भी सोसाइटी के फ्लो के अगेंस्ट कोई काम नहीं करेगा, क्योंकि हमेशा डरेगा कि मेरी कोई चीज़ मेरे हाथ से निकल जाएगी। अगर आपको सोसाइटी के किसी गलत फ्लो के अगेंस्ट कोई काम करना है तो यकीनन आपको लालच से बाहर निकलना है। हज़रत अबू ज़र क्रिटिक थे बनी उमैया के ऊपर, उनके करप्शन के ऊपर, उनके इसराफ के ऊपर। सीरिया उनको एग्जाइल कर दिया गया मदीने से, वहाँ पहुँच गए, अब वो गढ़ है बनी उमैया का, सेंटर है बनी उमैया का, और आदमी इतने बहादुर हैं कि वहाँ पहुँच कर एक दिन खामोश बैठने को तैयार नहीं है। ये मैं बता दूँ किस हालत में पहुँचे थे, मदीने से उनको बिठाया था एक ऊँट के ऊपर, जो जंगली ऊँट था, वैशी ऊँट था। आपने कभी कैमल के ऊपर शायद सवारी ना की हो, मुमकिन है यहाँ कैमल मिल जाए, कभी सवारी की हो। अगर कैमल जो चलता है तो इतनी मूवमेंट होती है, इतनी मूवमेंट होती है कि उसके ऊपर ढंग से बैठना बहुत काम होता है। तो उसके ऊपर पूरा एक ड्रेसिंग उसकी होती है कि अगर वो नहीं हुई और आपको खुद कैमल के ऊपर बैठना पड़ गया, आप बैठ ही नहीं सकते। हज़रत अबू ज़र को एक जंगली ऊँट के ऊपर बिठाया और नीचे से टांगें बांध दी उनकी। जब सीरिया उतरे तो सारी टांगों का गोश्त उतर चुका था, इस तकलीफ में वहां पे उतरे। जब वहां उतरे एक दिन जाया नहीं किया, गवर्नमेंट के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया, करप्शन के खिलाफ, इसराफ के खिलाफ, दीन के अहकाम की पामाली के खिलाफ। जो सीरिया का गवर्नर था उसको पता चल गया कि मेरे लिए टाइम खराब हो गया, ये आ गया यहां पर और ये मुझे चैन से नहीं सोने देगा। तो वो परेशान हुआ कि मैं अबू ज़र को चुप कैसे कराऊं। अच्छा मदीने के गवर्नर ने क्यों भेजा था? उसने अपनी जान छुड़ाने के लिए यहाँ भेजा था कि जब यहाँ कैपिटल में आ जाएगा तो खामोश हो जाएगा। वो यहाँ पे भी खामोश नहीं हो रहे, जान की तो उनको परवाह ही नहीं है। एक बंदा आता है गवर्नर के पास, सीरिया के गवर्नर के पास, और उनसे कहता है कि मैं इसको खामोश करवा सकता हूँ। उसने कहा भाई कैसे? कहने लगा मुझे मसलन 30,000 दिरहम दो, मैं इसको खामोश करा दूँगा। सीरिया का गवर्नर वो हज़रत अबू ज़र को बहुत अच्छी तरह जानता था कि पैसे से खामोश होने वाला है नहीं, लेकिन उसने कहा ठीक है जाओ 30,000 ले जाओ, क्या करोगे तुम? वो लेकर आया अबू ज़र के पास। अबू ज़र के पास आया और हज़रत अबू ज़र से कहने लगा कि मैं आपके लिए गिफ्ट लाया हूँ। अब हज़रत अबू ज़र भी बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि भाई कोई मेरे पास गिफ्ट क्यों लाया है, तो उससे पूछा कि ये तुम गिफ्ट लाया हो, ये किस चीज़ के लिए लाया हो? कहने लगा कुछ नहीं, मैं ऐसी आपको देने के लिए लाया हूँ। कहा अच्छा मुझे देने के लिए लाओ, तो ये मेरा हो गया? उसने कहा हाँ आपका हो गया। कहने बस अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वो सिटी के सेंटर में गए जहाँ बहुत सारे लोग फ़कीर बैठे हुए थे, खड़े हुए एक जगह के ऊपर, और कहा ए लोगों जमा हो जाओ, मैं लोगों को खैरात करना चाहता हूँ। और जितने फ़ुकरा थे वो जमा हो गए। इन्होंने कहा लाओ भाई मुझे दो 30,000 मसलन, जितने भी थे 30 थे 20 थे, उससे लिए और लोगों को तकसीम करना शुरू कर दिया, लोगों को देना शुरू किया। थोड़ी देर में वो जो कुछ भी था वो ख़त्म होने लगा। तो ये आदमी इनके पास आया अबू ज़र के पास और कहने लगा कि अबू ज़र जितना मैंने तुम्हारे लिए लेकर आए थे तो तुम सारा ख़त्म कर रहे हो, अपने लिए कुछ बचा के रखो। तो हज़रत अबू ज़र ने कहा कि मेरे पास एक बैग है, उसके अंदर कुछ है, उसके होते हुए मुझे इन सिक्कों की कोई ज़रूरत नहीं है। अब उस बंदे ने सोचा शायद इसके पास वहाँ पर कोई डायमंड्स हैं और वो इतने एक्सपेंसिव हैं कि उसके होते हुए इनको सिक्कों की कोई ज़रूरत नहीं। तो उसने सोचा चलो इस रास्ते इसको फंसाऊंगा कि मैं ये कहूंगा कि अगर तुमने नहीं माने तो तुम्हारे डायमंड चोरी हो जाएंगे। तो उसने देखा ठीक है, इन्होंने सारे तकसीम कर दिए। बाद में उसने कहा कि अच्छा वो बताओ जो बैग में है वो क्या है? कहने लगा खोल के देखो। तो उसने खोल के देखा तो बैग के अंदर दो रोटियाँ रखी थी, दो रोटियाँ। तो उसने कहा कि अबू ज़र मैं समझ रहा था इसमें डायमंड होंगे, इसमें तो दो रोटियाँ हैं। तो अबू ज़र ने कहा कि एक रोटी सुबह के खाने की है, एक रात के खाने की है, जिस खुदा ने आज दी है वो कल भी दे देगा।
इससे ज़्यादा की मुझे परवाह नहीं है। दुरूद भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मैं और आप ये नहीं कर पाएंगे, शायद हमसे डिमांडेड भी नहीं है, लेकिन हमसे क्या डिमांड किया जा रहा है? हमसे ये डिमांड किया जा रहा है कि अगर तुमको हलाल में कम मिले ना तो काने रहना, हराम की तरफ मत जाना। हम अबू ज़र नहीं हैं कि जो कुछ हमारे हाथ में हो हम लोगों को देते चले जाएं। नहीं, मैं नहीं करूँगा, ना आप कीजिएगा। अगर कर भी लेंगे तो बाद में आके मेरे ऊपर आप गुस्सा करेंगे, मौलाना आपके कहने पर हमने कर दिया था, और नहीं करेंगे आप मुझे बताएं। मैं भी नहीं कर रहा। लेकिन दीन हमसे क्या कहता है? दीन हमसे कह रहा है लालच में मत फंसो, ये शैतान का रास्ता। दीन इसके मुकाबले में क्या देता है हमें? दीन हमें देता है कनाअत, नंबर दो जुरात, बहादुरी। ये जुरात और बहादुरी कैसे आती है दीनदार के अंदर? क्योंकि मौत से नहीं डरता। ये पॉइंट है। कुरान करीम कौम बनी इसराइल से फरमाता है, अगर तुम कहते हो तुम अल्लाह के महबूब बंदे हो तो मौत की आरजू करके दिखाओ। लन यतमन्नौनहु अबदन, ये लोग कभी मौत की आरजू नहीं करेंगे। क्यों? दुनिया में यहां तक फंसे हुए। मौत की आरजू करो, स्टैंडर्ड ये रखा है। तो बार बार रिवायतों में आता है जिक्रुल मौत, जिक्रुल मौत, मौत की तैयारी करो, मौत की तैयारी करो। क्यों? खुदा हमें डराना चाहता है क्या? नहीं, डराना नहीं चाहता, बहादुर बनाना चाहता है, बहादुर बनाना चाहता है। तो खुदा को ये पता है कि जिस शैतान को मैंने इजाजत दी है कि ये अपना ड्रामा कर सकता है, ये क्या ड्रामा करेगा? ये लालच का ड्रामा करेगा, खौफ का ड्रामा करेगा। अगर मेरा मोमिन बंदा मौत को याद रखेगा, ना लालच में आएगा ना खौफ में आएगा, ये जीत जाएगा, इसको शैतान नहीं हरा सकेगा। बस ऐजान मोहतरम गेम क्लियर है, हर वो चीज़ जो आपको लालच में फंसाए आप मत फंसो, हर वो चीज़ जो आपको मौत से डराए आप क्यों मौत से डरो? अगर मेरे और आपके अंदर ये दो क्वालिटीज़ बन गई, शैतान कभी हमारे ऊपर कंट्रोल नहीं ले पाएगा। अलबत्ता इसके साथ मुझे अभी अगले महीने में ये भी अर्ज़ करना है, इन दो को मजबूत कैसे करना है अपने अंदर, इसको कैसे मजबूत करना है। तो इसका जो की पॉइंट है वो कल मैं इंशाल्लाह अर्ज़ करने की कोशिश करूँगा। और यहाँ तक आते आते कम अज़ कम एक बात समझ में आ गई, आप अपनी आदतों को एक्सीडेंटली मत बनने दो, आदतों को बनाने में बहुत होशियार हो। मसलन एक बंदा मुझसे कहता है मौलाना मेरी आदत है मैं ज़्यादा सोता हूँ। मत करो ये काम। क्यों? आहिस्ता आहिस्ता लालच में फंसोगे। आदत किस बात पे रखो? आदत इस बात पे रखो कि मुझे कंट्रोल रखना है। अगर ये काम कर लिया, ये समझ लो मैंने कल का हिस्से में से ज़रा सा अर्ज़ कर दिया। मैं कल इंशाल्लाह इसको एलैबोरेट करूँगा अपनी दानिश में कि जो हमें करना है वो क्या काम करना है ताकि हम शैतान के सरबे से बचें। अच्छा, ये बात भी आखिर आखिर में अर्ज़ करता चलूँ, ख़ासकर हम लोग क्यों बचें? ख़ासकर इसलिए बचें कि भाई हमें सारे हवास ये कह रहे हैं कि शायद इमाम की तशरीफ़ आवरी नज़दीक है, औरफा ये कह रहे हैं, दीनदार लोग ये बता रहे हैं, आँखों से अकल से जो निशानियाँ नज़र आती हैं वो ये नज़र आती हैं कि भाई ज़ुहूर का वक्त नज़दीक है। यहाँ तक दीन लेकर आ चुके हो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अब भी ये सआदत न मिले, ये घाटा और खसारा नहीं होगा फिर? तो खुदा रखे नऊज़ु बिल्लाह, अगर मेरे अंदर कोई मिलावट रह गई है मुझे चाहिए फ़ौरन ख़त्म करूँ, ज़्यादा टाइम नहीं है हमारे पास, अपने ऊपर मेहनत करना चाहिए। शब जुम्मा है, परवरदिगार इंशाअल्लाह इमाम के हमराह होने की सआदत हम सबको नसीब फरमाए, इंशाअल्लाह उनकी नुसरत की सआदत हम सबको नसीब फरमाए। अपने इमाम के हुजूर अदाए एहतराम के लिए और उनकी ताजील की दुआ के लिए दुरूद भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। ये जो मुहर्रम के अय्याम हैं इनके खूबियों में से एक बहुत बड़ी खूबी है, ये इंसान के दिलों को नरम कर देते हैं। सैयद शुहदा का जिक्र है, अहले बैत अतहार के मसाइब का तस्करा आता है, इंसान के पाकीज़ा रिश्तों का तस्करा आता है, तो इंसान का दिल नरम होने लगता है। सख्त बातें सुनते सुनते इंसान के दिल सख्त हो जाते हैं, अच्छी बातें सुनने से इंसान का दिल नरम होता है। आप ख़ासकर जब करबला के मसाइब को सुनते हैं उस पर गिरिया करते हैं, इससे दिलों में रिक्क़त आती है, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाने में आसानी होती है।
और जो सैयद शहदा के हुजूर गम में गिरिया करने का सवाब है उसका तो कोई शुमार ही नहीं है, कोई शुमार नहीं। आज भी मैं इमाम मासूम की एक रिवायत देख रहा था कि फरमाया एक शख्स से कि तुम क्या मेरे जद्द अमजद की याद में आंसू बहाते हो, मैं रोता हूँ। इमाम ने पूछा क्या इतना आंसू बहाते हो कि तुम्हारे ऊपर जजा फजा गिरिया तारी हो जाता है? उसने कहा मौला ऐसा ही है, इतने आंसू आते हैं कि मेरे ऊपर गिरिया तारी हो जाता है। तो इमाम ने उसको एक अजीब वादा दिया, कहा तुम मुतमइन रहना, तुम्हारे मौत के वक्त में मेरे अजदाद तुम्हारे पास आएंगे, मौत के मेरे अजदाद तुम्हारे पास आएंगे, तुम्हारे बारे में मलकुल मौत को सिफारिश करेंगे, यह हमारा चाहने वाला है। आपको खुदा ने सैयद शहदा के गम में रोने की सआदत दी, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आइज़ो हम लोग हर रोज जब मजालिस में आते हैं तो मुझे याद है हम बचपन से एक नौहा सुनते थे और मरसिया नौहे जो भी सुनते थे उनमें बार बार ये जुमला आता था, सैयदा को पुरसा देने आए, सैयदा को पुरसा देने। तो हम ये जो पाकीज़ा मफाहीम है, दुनिया का पाकीज़ा तरीन रिश्ता माँ और बच्चे का रिश्ता होता है, पाकीज़ा तरीन रिश्ता हर सकाफत में हर कल्चर में सिविलाइजेशन के अंदर माँ और बच्चे का रिश्ता सबसे पाकीज़ा रिश्ता होता है। और माँ फातिमा हो और बेटा हुसैन है, अब इससे ज्यादा पाकीज़गी कहाँ से आएगी? माँ वो है जिसको रसूल खुदा ने कहा है मेरे जिगर का टुकड़ा है, और हुसैन वो है जिसको रसूल खुदा ने कहा है मैं हुसैन से हूं, हुसैन मुझसे है, अब इससे ज्यादा पाकीज़गी। आप जब मजलिस में आते हैं तो आपका हदफ ये होता है कि हमें एक गमजदा माँ को पुरसा देना है, हुसैन ने कुर्बानी दी है। और ये जो इमाम हुसैन ने कुर्बानी दी, इस कुर्बानी के पीछे भी बहुत सारी माओं ने अपने बच्चों को कुर्बान किया। असल में जब सैयदुश्शुहदा अली अकबर को लेकर आ गए तो फिर कौन से जवान की कीमत रही, जब फातिमा का बेटा आ गया तो फिर किसी के बच्चे की कीमत कहां रही? तो माओ ने एक के बाद एक अपने बच्चे कुर्बान किए, अब वो चाहे वहाबी कलबी की माँ हो, चाहे वो अली अकबर की माँ हो, चाहे वो अली असगर की माँ हो, और चाहे औनो मोहम्मद की माँ हो, माओ ने कुर्बान कर दिए। ये बहुत बड़ी बात होती है, माएँ कुर्बान कर रही हैं अपने बच्चों को। तो बीबी जैनब सलामुल्लाह अलैहा जिनकी जिंदगी इमाम हुसैन की नुसरत के ऊपर थी, आपको मालूम है कि निकाह के मौके पर यह शर्त रखी गई थी कि सैयद शहदा का साथ देने के लिए अगर बीबी जैनब जाना चाहें तो कोई रुकावट नहीं होगी। जिस बीबी ने अपने निकाह में यह शर्त रखवाई हो उसने अपने बच्चे किस उम्मीद पर पाले होंगे? तो मुझे यकीन है कि बीबी ने बच्चों को पहले दिन से सिखाया होगा, देखो तुम्हारी माँ हुसैन पर कुर्बान और तुम भी हुसैन पर कुर्बान। अब ये औनो मोहम्मद इस इश्क में जवान हुए हैं, इस इश्क के अंदर करबला पहुंचे हैं। मक्के के फौरन बाद औनो मोहम्मद सैयद शहदा से मुलहक हो गए और बीबी जैनब सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत में गोया वादे को पूरा करने के लिए आ गए। काफिला चलता रहा और अपनी माँ के रवैये को देखते रहे कि कैसे हमारी माँ हुसैन पर कुर्बान हो रही है। और आशूर की शब जब आई तो बीबी जैनब गोया अपने दोनों बेटों को लेकर बैठी हुई है और पूछ रही है कि कल तुम्हारा काम क्या है? कहा हमें हुसैन पर कुर्बान होना, बेटा कोशिश करना सब भाइयों से पहले तुम कुर्बान हो जाना, कहीं ऐसा ना हो अली अकबर पहले चला जाए। और औलो मोहम्मद अपनी माँ को दिलासा दे रहे हैं कि माँ आप इसकी परवाह ना करें, हमने आपकी तरबियत ली है, हम कुर्बानी होकर आएंगे, हम वापस आने वालों में नहीं है। और अजीजों जो औलो मोहम्मद मैदान जंग में गए तो सबकी माएँ गोया आकर देखती थी कि हमारा बेटा क्या कर रहा है, बीबी जैनब ने आकर नहीं देखा, उनको पता था मेरे बेटे क्या करने गए।
अल्लाह अकबर, माँ किस दर्जे के ऊपर पहुंची हुई माँ है ये, और ओनो मोहम्मद किस माँ के बेटे हैं। खून है अली मुर्तजा का इनकी रगों के अंदर, दुश्मन का मुकाबला करते थे ये दो जवान थे, इन्होंने जिस तरह से दुश्मन का मुकाबला किया, दुश्मन को याद दिला दिया अली की नस्ल कैसी होती है। एक अगर मुहासरे में जाता था तो दूसरा उसकी मदद के लिए आता था, दूसरा मुहासरे में जाता था तो वो इसकी मदद के लिए आता था। इमाम हुसैन दाद देते थे, मानो मोहम्मद तुमने मेरे बाबा की याद दिला दी। और बीबी ज़ैनब अपने बच्चों के लिए दुआ गो हैं कि खुदाया इनकी कुर्बानी को कबूल फरमा। बस एक वक्त आया जब बच्चे गिरे, इमाम हुसैन ओनो मोहम्मद के लाशों को माँ की तरफ लाना चाहते थे, लेकिन माँ ने कहा भैया इसको मेरी तरफ मत लाना, ये कुर्बान हो चुके हैं। अरे कितनी अजीब बात है, जब अली अकबर के लाशे पर इमाम हुसैन थे तो बीबी ने कहा मैं आऊं दफनाने के लिए, अब नहीं कहा मैं आऊं उठाने के लिए, अब नहीं कहा। क्यों नहीं कहा? कहीं ऐसा ना हो हुसैन माँ को रोता देखे, हुसैन मुझे रोता ना देखे, हुसैन के ऊपर कोई गम ना आए। माँ नहीं रोई अपने बच्चों के ऊपर कि कहीं मेरे भाई का दिल ना टूट जाए कि वो मेरे बच्चे कुर्बान हो गए, खुशी से कुर्बान कर दिया। अजीजों ये तो बहुत बड़ी बात थी, बीबी ने इतनी बड़ी कुर्बानी दे दी आपके सबके बच्चों की, खुदा हिफाजत पर है। लेकिन आप और मैं समझ नहीं सकते जब बच्चा कुर्बान होता है तो क्या होता। अल्लाह अकबर, बीबी ज़ैनब को तस्लियत पेश करते हैं, ऐ मादर गमगीन आपको हमारा सलाम। अजीजों ये कुर्बानी काफी नहीं थी, ये बहुत बड़ी कुर्बानी थी, और कुर्बानी देखनी है। 11 मुहर्रम को देखो, बीबी ज़ैनब ने अमारी से गिराया, किसके लाशे पर गई? हुसैन के। अल्लाह अकबर, कैद खाने में किसका मातम किया? अब वापस आई है करबला। अरे जब करबला वापस आई तब भी हुसैन के लाशे पर भैया सकीना को ना ला सकी। अजीजो अजीजो आपको मैं जहमत दी, बस दो जुमले की और जहमत दूंगा। एक वक्त बड़ा अजीब आया है, जब बीबी ज़ैनब मदीने वापस आई और अपने घर में दाखिल हुई, अब दरो दीवार से अब माँ का कब टूटा और अब तड़प कर रोई है। अला अला अनचु।